क्या आपको पता है कुछ लोग सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? तो देखो, नॉर्मली हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक या मुंह से होते हुए हमारे गले तक और जाती विंड है, पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जगे होते हैं तब हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता और है कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। जब हम सोते हैं तो हमारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल रिलैक्स हो गए, जिसकी वजह से जहाँ से हवा जाएगी वो जगह सिकुड़ जाएगी। और अब होगा ये है कि जब हवा अंदर तो आएगी वो जगह कम होने की वजह से यहाँ पर प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से रिलैक्स मसल गुड़गुड़ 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 वाइब्रेट करने लगेंगे और बस जनरेटर चालू।